आपके साथ एक और नया ट्रिक लेके आया हूँ। तो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ये जो लाल बटन है इस पर सब्सक्राइब कर दें और उसके साथ बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे मेरी वीडियो की आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो चलो शुरू करते हैं आज का ट्रिक ये है कि आप अभी अपने कीपैड को देखते हैं कि कीपैड में यहाँ जो फ़ोटो कैसे लगाते हैं, तो उसके बारे में आपको चर्चा करनी है। तो उसके बारे में आपको बताना चाहता हूँ। सबसे पहले आपको प्ले स्टोर में जाना है। प्ले स्टोर में जाने के बाद आपको गूगल इन द कीपैड इन द कीबोर्ड डाउनलोड करना है आपको। तो कीपैड सर्च करना है। सर्च करने के बाद ये ऐप मिलेगा आपको। उसमें आपको इसकी रेटिंग मैं आपको बता देता हूँ। इसकी रेटिंग है 4.3। एक अच्छा ऐप है, 100 मिलियन डाउनलोड हो चुके हैं। तो इसको ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद आपको कुछ नहीं करना है, या आपको सेटल द लिमिट सेट करना पड़ेगा। उसमें आपको ये टच प्ले होगा, तो इसको आप ये सेट कर देना और फिर ये आपको सेटिंग आ जाएगी। तो सेटिंग में कुछ नहीं है, ये अपना लैंग्वेज सेट कर देना। अपनी लैंग्वेज, अपनी जो भी मनपसंद लैंग्वेज लेना चाहते हो वो अपनी लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेना। और इनपुट में भी ये सब ऑन कर देना, जिस हिसाब से ये मैक्स वर्ड फिल्ट्रेशन, ऑटो फिल्ट्रेशन, ऑटो स्पेस और संगेशन, ये वगैरह सब ऑन कर देना है। और कीबोर्ड में साउंड ऑन कीपैड वाला इसको भी ऑन कर देना। और साउंड कीपैड की जो भी अपने आप रखना चाहते हो वो रख सकते हो। और इमोजी वगैरह सब अपने हिसाब से सेट कर लेना। तो फ़ोटो कैसे लगाते हैं उसके बारे में आपको बताता हूँ। फ़ोटो में आप कीबोर्ड पर क्लिक करना 3 नंबर ऑप्शन पर, और उसमें थीम पर क्लिक करना। थीम में आप ये आपको बताएगा कि कीबोर्ड का कलर वगैरह जिस हिसाब से रखना चाहते हो वो कलर बता दें। तो इसमें मैं आपको इमेज के बारे में बताना चाहता हूँ, इमेज कैसे लगाते हैं। तो आप इसमें माई इमेज पर क्लिक करना, जिसमें अपनी इमेज मिल जाएगी। तो मैं जो सेलेक्ट करना, मैं कोई भी एक इमेज सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो ये मेरी इमेज खिलाड़ी की सेट कर। तो ये देखो मैंने ये इमेज सेलेक्ट की। तो इसके बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है। तो ये बता रहे हैं कि आपको या फिर कितना रखना है, जहाँ पर आपको कीपैड भी अच्छा दिख सके और अपनी पिक भी दिख सके। तो मैं इसको रख लेता हूँ लगभग 75 और 80 के बीच में, जिससे आपको कीपैड भी साफ दिखे और पिक भी साफ दिखे। फिर आपको डन कर देना है। डन करने के बाद सीधे बाहर आ जाना है। बाहर आने के बाद देखो, ये देखो मेरे कीपैड में जहाँ ये सब फ़ोटो आ चुकी है और कीपैड भी साफ से दिख रहा है। जो टाइप करना है जो टाइप कर सकते हैं। तो इस तरह से आप अपने ये डाउनलोड करके ऐप को आप सेलेक्ट कर सकते हो। मैं आशा करता हूँ आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर कर दें, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मेरे सब्सक्राइबर नहीं बढ़े तो अभी तक मेरे चैनल के सब्सक्राइब कम है। तो आगे भी मैं आपको वीडियो ना ला पा सकता हूँ, क्योंकि अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया। तो चैनल को सब्सक्राइब करें लाल बटन से, और बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे मेरे नए वीडियो का आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। धन्यवाद।